अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शम्स और आप देख रहे हैं एवरीथिंग इज़ पॉसिबल। सलाई मशीन शोर क्यों करता है और इसका आसान हल क्या है, ये देखें। सलाई मशीन कितना ज़्यादा शोर कर रहे हैं। चलो इसका हम आसान तरीका मालूम करते हैं कि सलाई मशीन को किस तरह ठीक किया जाए। चलो हम देखते हैं कि इसमें क्या ख़राबी आ गई है और किस वजह से सलाई मशीन शोर कर रहा है। ये देखिए, ये जो पुर्जे आपको नज़र आ रहे हैं, इसी वजह से सलाई मशीन बार बार शोर कर। ये देख, आपको आवाज़ भी इसकी आ रही। अभी मैं आपको करीब से दिखा दे रहा हूँ कि इसमें प्ले आ गया और लूज़ हो गया, जिसकी वजह से सलाई मशीन शोर कर रहा है। ये देखिए कितना ज़्यादा। ये देखिए, जो ये पुर्जा है, इसकी वजह से सलाई मशीन शोर कर रहा है। ये देखिए, ये वाले जो पुर्जे हैं, इसमें गैप कम है और इसमें गैप ज़्यादा है। चलो पहले हम इसको खोलते हैं। जो इस चैनल पे नए हैं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं कि आपको हर नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। ये देखिए, हमने एक नट खोल लिए। अब जो ऊपर वाला नट है, इसको भी हमने खोल देना है। अभी हमने इस पुर्जे को आराम सुकून से निकाल देना है। ये निकल गया आराम से। चलो आपको दिखा दूँ कभी किस पुर्जे में प्रॉब्लम थी। ये जो बुश आपको नज़र आ रहा है, इसमें प्रॉब्लम थी। इसकी जो एक साइड थी वो घिस गई थी और दूसरी, ये देखे, इसके अंदर ये बिल्कुल नहीं जा रहा। अभी हमने क्या करना है, पहले इसको कपड़े से साफ़ कर देना है अच्छी तरह। फिर मैं आपको करीब करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये बिल्कुल आराम सुकून से जा रहा है। ये बैठ रहा है इसमें कि इसमें प्ले आ चुका है। और ये दूसरी जगह है, जो ये दूसरा साइड है, ये देखिए, इसमें गैप नहीं है। हम इसको इसी के अंदर बिठाएंगे अभी, तो फिर ये इसके अंदर सलाई मशीन में शोर नहीं आएगा और कुछ मसला नहीं होगा। ये देख, चलो अभी हम पहले रुमाल से इसको सही तरह रगड़ लेते हैं, ताकि जो इसका दूसरा साइड है वो सही हो जाए, वो इस पे बैठ सके। ये अभी भी देखें, सख्त है, सही तरह नहीं बैठ रहा। तो हम इसको थोड़ा सा और रुमाल से सही तरह रगड़ लेते हैं और कोशिश करनी है कि इसको ज़्यादा बार बार करनी नहीं है। और अब ये कपड़े से हम साफ़ कर लेंगे। और ये जो दूसरा पुर्जा है, इसको भी रुमाल से अंदर से साफ़ कर लेते हैं, ताकि इसमें जो भी गैप है वो भी ख़त्म हो सके। ये देखें, बिल्कुल सही तरह बैठ रहा है, माशाल्लाह ज़बरदस्त, बिल्कुल सही तरह अभी बैठ रहा है। ये देखें, आप देख सकते हैं। अभी ये देखें, हमने इसको फटाफट बंद कर देना है। ये जो दो नट पहले हमने खोल लिए थे, इसको अभी सेम आराम सुकून से इसको बंद कर देना है। और इसमें कोई मुश्किल नहीं है और कोई टेंशन की बात नहीं है, बहुत आसान है। और ये बहुत आसान है। ये हमारा काम मुकम्मल हो चुका है। और इसमें यही प्रॉब्लम था जिसकी वजह से सलाई मशीन शोर कर रहा था, क्योंकि वहाँ का जो पुर्जा था वो लूज़ हो गया था, जिसमें प्ले आ गया था, जिसकी वजह से सलाई मशीन शोर कर रहा था। अभी प्ले बिल्कुल ख़त्म हो गए और आप ख़ुद भी देख सकते हैं। ये देखें, बिल्कुल सही तरह हो गया, बिल्कुल फिक्स हो गया। पहले आपने ख़ुद देख लिया था कि इसमें लूज़ आ गया था और आवाज़ आ रही थी। ये देखें, चलो हम इसको चलाते हैं, चेक करते हैं कि सलाई मशीन चल रहा है नहीं, देखते हैं। ये देखें, कितना सॉफ्ट आराम से और कितना सुकून से चल रहा है। ये देखें, मैक्सिमम सलाई मशीन के इस पुर्जे में मसला होता है, जिसकी वजह से सलाई मशीन शोर करता है।
तो आपने इसकी डायरेक्शन चेंज करनी है बिल्कुल, फिर आराम से और सुकून से सही तरह चलेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।